अम्मा मुझे भी खिला दे, अम्मा मैं खाऊंगा। भाई बेटा पीछे अरे परे को मर ले बेटा, मैं भी गन हो गई, पीछे को हो जा। अम्मा मैं भी खाऊंगा, अम्मा खिला दे भाई, मैं तेरी गुद्दी में दूंगी। अम्मा नमक सोंगले मुझे न देती खाने। बेटा मुझे बताया किसी ने, मुझे शेफ को नान ने कहा जुकनी नूडल खा। नूडल तो मिली नहीं बेटा, जुकनी जुकनी चबा रही हूँ मैं, क्या मिट्टी खाऊं। अम्मा मुझे खिला दे तुझे। कलेसी कंचे तेरी बहन को ना मैं ऐसा दूंगी थप्पड़ घूम के गिरेगा। चल मेरे को बेटा इसमें जहर नहीं खाते। अरे शैलजा मेरा कच्चा कहाँ है, इसे क्यों डांट रही हो बिला वजह? तुम चुप रहो जी।